क्या उठते बैठते आप भी अपने घुटने में खड़क खड़क की आवाज़ें महसूस करते हैं? आजकल हमारे पास अक्सर 25 से 30 साल के नौजवान इस मसले के साथ आ रहे होते हैं और अक्सर इसको नी ऑस्टियोआर्थराइटिस या घुटने में गैप समझते हैं। हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं। इसकी दूसरी वजूहत भी हो सकती है। ये कंडीशन अक्सर एक्सेसिव जॉगिंग करने वाले, वॉक करने वाले और एथलीट्स में आम है। इसकी सबसे बड़ी वजह आपके घुटने के ऊपर वाले पट्टों का एक्सेसिव यूज़ है, जिसकी वजह से वो कमज़ोर हो जाते हैं और घुटने के ऊपर छोटी सी हड्डी को 0 डिग्री से अपनी तरफ खींच लेते हैं, जिसकी वजह से आपके घुटने में स्वेलिंग आ जाती है और पेन क्रिएट करता है। इसका वाहिद हल फिजियोथेरेपी है। मैं हूँ डॉक्टर बिलाल। आज ही आप फिजियोथेटिक्स बाय डॉक्टर बिलाल I8 मरकज़ इस्लामाबाद विज़िट करें या दिए गए नंबर पे अपॉइंटमेंट बुक करें।